प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। मुनिगण मिलन विशेषी बना सबही भाति हित मोर। तेहि वह पितु आयस बहुरी सम्मत जननी तोर। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। वन में विशेष रूप से मुनियों का मिलाप होगा जिससे मेरा सभी प्रकार से कल्याण है। उसमें भी फिर पिताजी की आज्ञा और हे जननी तुम्हारी सम्मति है। भरत प्राण प्रिय पावही राजू विधि बस विधि ही सन्मुख आजू। जो न जाऊँ बन ऐसे हूँ काजा प्रथम कन्य मोहि मूढ़ समाजा। और प्राण प्रिय भरत राज्य पावेंगे। इन सभी बातों को देखकर यह प्रतीत होता है कि आज विधाता सब प्रकार से मुझे सम्मुख है, मेरे अनुकूल है। यदि ऐसे काम के लिए भी मैं वन को न जाऊं तो मूर्खों के समाज में सबसे पहले मेरी गिनती करनी चाहिए। से वही अरंडु कल्लपतरु त्यागी परिहरि अमृत विले विषु मांगी। क्यों न पाई अस समूह चुकाही देखु विचारी तू मन माही। जो कल्प वृक्ष को छोड़कर रेण की सेवा करते हैं और अमृत त्याग कर विष मांग लेते हैं, हे माता तुम मन में विचार कर देखो, ये महामूर्ख भी ऐसा मौका पाकर कभी न चूकेंगे। अम्बु एक दुख मोहि विशेषी निपट विकल नर नायक देखी। थोर ही बात पितहि दुख भारी हो ही प्रतीत न मोहि महतारी। हे माता मुझे एक ही दुख विशेष रूप से हो रहा है, वह महाराज को अत्यंत व्याकुल देखकर। थोड़ी सी बात के लिए पिताजी को इतना भारी दुख हो, हे माता मुझे इस बात पर विश्वास नहीं होता। राउ धीर गुण उदधि अगाधु भा मोहिते कछु बड़ अपराधु। जाते मोहि न कहत कछु राउ मोहि शपथ ही कहूँ सती भाऊ। क्योंकि महाराज तो बड़े ही धीर और गुणों के अथाह समुद्र है, मुझे अवश्य मुझसे कोई बड़ा अपराध हो गया जिसके कारण महाराज मुझसे कुछ नहीं कहते। तुम्हें मेरी सौगंध है माता, तुम सच कहो। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। सहज सरल रघुबर बचन कुमति कुटिल कर जान। चलई जो कजल वक्र गति यद्यपि सलिल समान। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी के स्वभाव से ही सीधे वचनों को दुर्बुद्धि कह के टेढ़ा ही करके जान रही है। यद्यपि जल समान ही होता है, परंतु जोंक उसमें टेढ़ी चाल से चलती है। रहस्य रानी राम रुख पाई बोली कपट सने हूँ जनाई। शपथ तुम्हारा भरत कह आना हेतु न दूसर मैं कछु जाना। रानी कैकेयी श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर हर्षित हो गई और कपटपूर्ण स्नेह दिखाकर बोली, तुम्हारी शपथ और भरत की सौगंध है, मुझे राजा के दुख का दूसरा कोई भी कारण, कुछ भी कारण विदित नहीं है, ज्ञान नहीं है। तुम अपराध जोग नहीं ताता जननी जनक बंधु सुखदाता। राम सत्य सबू जो कछु कहूँ तुम भी पितु मातु बचन रत अहूँ। हे तात तुम अपराध के योग्य नहीं हो, तुमसे माता पिता का अपराध बन पड़े यह संभव नहीं है। तुम तो माता पिता और भाइयों को सुख देने वाले हो। हे राम तुम जो कुछ कह रहे हो वह सब सत्य है। तुम माता पिता के वचनों के पालन करने में तत्पर हो। हितहि बुझाए कहूँ बलि सोई चौथे पन जहि अजसु न होई। तुम क्षमा सुवन सुकृत जहि दीन्हे उचित नता सुनिरादरु किन्हे। मैं तुम्हारी बलिहारी जानती हूँ, पिता को समझाकर वही बात कहो जिससे चौथेपन बुढ़ापे में इनका अपयश न हो। जिस पुण्य ने इनको तुम जैसे पुत्र दिए उनका निरादर करना उचित नहीं। लागही कुमुख बचन शुभ कैसे मगह गयादिक तीरथ जैसे। राम ही मात बचन सब भाए जिमि सुनपतिगत सलिल सुहाए।
कैकेयी के बुरे मुख में ये शुभ वचन कैसे लगते हैं, जैसे मगध देश में गया आदि तीर्थ श्री रामचंद्र जी को माता कैकेयी के सब वचन ऐसे अच्छे लगे जैसे गंगा जी में जाकर अच्छे बुरे सभी प्रकार के शुभ जल सुंदर हो जाते हैं। प्रभु कृपा भजम सबका जो जन्म हमार सुफल भ आजू, प्रभु कृपा भजम सबका जो जन्म हमार सुफल भ आजू। गई मूर्छा मही सुमेरी नृप फेरी कर बटरी, सचिव राम आगमन कहीं विनय समय सब किन्हा। प्रभु की कृपा भजम सबका जो जन्म हमार सुफल भ आजू, प्रभु की कृपा भजम सबका जो जन्म हमार सुफल भ आजू। इतने में राजा की मूर्छा दूर हुई। उन्होंने राम का स्मरण किया, राम राम कहकर फिर कर करवट ली। मंत्री ने श्री रामचंद्र जी का आना कहकर समयानुकूल विनती की। अवनिप अकनि राम उपगुधारे, धरि धीरज तब नयन उघारे। सचिव सभारे राहु बैठारे, चरण परत निपरा मुनिहारे। तब राजा ने सुना कि रामचंद्र पधारे हैं, श्री रामचंद्र पधारे हैं, तो उन्होंने धीरज धर के नेत्र खोले। मंत्री ने संभाल कर राजा को बैठाया। राजा ने श्री रामचंद्र जी को अपने चरणों में पड़ते प्रणाम करते हुए देखा। लिए स्नेह विकल उड़लाई, गए मनि मनहु फनिक फिर बाई। राम ही चितई रहे नर नाहू, चला बिलोचन बारी प्रभाहू। इसमें से विकल राजा ने राम जी को हृदय से लगा लिया, मानो शाप ने अपनी खोई हुई मणि फिर से पाली हो। राजा दशरथ जी श्री रामचंद्र जी को देखते ही रह गए। उनके नेत्रों से आंसुओं की धारा बह चली। शोक विवश कछु कहे न पारा, हृदय लकावत बारहि बारा। बिरहि मनावरा उमन माही, जय रघुनाथ न कानन जाही। शोक के विशेष बस होने के कारण राजा कुछ कह नहीं सकते। वे बार बार श्री रामचंद्र जी को हृदय से लगाते हैं और मन में ब्रह्मा जी को मनाते हैं कि जिससे श्री रघुनाथ जी की वन को न जाए। सुमरि महेश ही कहि निहोरी, विनति सुनहु सदा शिव मोरी। आशुतोष तुम अवढ़र दानी, आरति हरहु दीन जनु जानी। फिर महादेव जी का स्मरण करके उन्हें निहोरा करते हुए कहते कि हे सदाशिव, आप मेरी विनती सुनिए। आप आशुतोष शीघ्र प्रसन्न होने वाले और अवढ़दानी मुँह मांगा दे डालने वाले हैं, अतः मुझे अपना दीन सेवक जानकर मेरे दुख को दूर कीजिए। प्रभु की कृपा भजम सबका जो जन्म हमार से फल भ आजू, प्रभु की कृपा भजम सबका जो जन्म हमार से फल भ आजू। तुम प्रेरक सबके हृदय, सोमति राम ही देहु। बचन मोर तजी गहाई हर, परिहरि सीलु सनेहु। आप प्रेरक रूप से सबके हृदय में हैं। आप श्री रामचंद्र जी को ऐसी बुद्धि दीजिए जिससे वे मेरे वचन को त्याग कर और शील स्नेह को छोड़कर घर ही में रह जाए। अजसु हो जग सुजसु नसाहूँ, नरक परहूँ वरु सुरपुर जाहूँ। सब दुख दुसह सहावहु मोही, लोचन ओट राम जन जनी होही। जगत में चाहे अपयश हो और सुयश नष्ट हो जाए, चाहे नया पाप होने से मैं नरक में गिरूं अथवा स्वर्ग चला जाए, पूर्व पुण्यों के फलस्वरूप मिलने वाला स्वर्ग चाहे मुझे न मिले, और भी बहुत प्रकार के दूसरा दुख आप मुझसे सहन करा ले, पर श्री रामचंद्र मेरी आँखों की ओट न हो। असमन गुनई राव नहीं बोला, पीपर पात सरिस मन डोला। रघुपति पितहि प्रेम बस जानी, पुनि कछु कहीं मातु अनुमानी। राजा मन ही मन इस प्रकार विचार कर रहे हैं, बोलते नहीं। उनका मन पीपल के पत्ते की तरह डोल रहा है। श्री रघुनाथ जी पिता को प्रेम के वश जानकर और यह अनुमान करके कि माता फिर कुछ कहेंगी तो पिताजी को दुख होगा, देश काल अवसर अनुसारी, बोले वचन विनीत विचारी। तात कहूँ कछु करऊँ ढिठाई, अनुचितु क्षमब जानी लरिकाई। देश काल और अवसर के अनुकूल विचार कर विनीत वचन कहे कि हे तात, मैं कुछ कहता हूँ या ढिठाई करता हूँ और इस अनौचित्य को मेरी बाल्यावस्था समझकर क्षमा कीजिएगा। अति लघु बात लागी दुख पावा, काहू न मोहि कही प्रथम जनावा। देखी गोसाई ही
पूछी हूँ माता सुनि प्रसंगु भय शीतल गाता। इस अत्यंत तुच्छ बात के लिए आपने इतना दुख पाया, मुझे किसी ने पहले कहकर यह बात नहीं जनाई। स्वामी आप को इस दशा में देखकर मैंने माता से पूछा। उनसे सारा प्रसंग सुनकर मेरे सब अंग शीतल हो गए, मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म मार सफल आजू। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म मार सफल आजू। मंगल समय स्नेह बस सोच परि हरिय तात। आय सुदेय हर सिंह कहीं पुन के प्रभु गात। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म मार सफल आजू। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म मार सफल आजू। हे पिताजी, इस मंगल के समय स्नेहवश होकर सोच करना छोड़ दीजिए और हृदय में प्रसन्न होकर मुझे आज्ञा दीजिए। यह कहते हुए प्रभु श्री रामचंद्र जी सर्वांग पुलकित हो गए। धन्य जनमु जगती तनतासु पितहि प्रमोद चरित जनिसा जासु। चारि पदार्थ करतल जाता के प्रिय पितु मातु प्राण समझा के। उन्होंने फिर कहा कि इस पृथ्वी तल पर उसका जन्म धन्य है जिसके चरित्र सुनकर पिता को परम आनंद हो, जिसको माता पिता प्राणों के समान प्रिय है। चारों पदार्थ धर्म अर्थ काम मोक्ष उसके करतलगत मुट्ठी में रहते हैं। आयसु पाली जन्म फल पाई ऐहं बेग ही हो रजाई। विदा मातुसन आवहु मांगी चली हूँ वही बहुरी पग लागी। आपकी आज्ञा पालन करके और जन्म का फल पाकर मैं जल्दी ही लौट आऊँगा, अतः कृपया आज्ञा दीजिए। माता से विदा मांग आता हूँ, फिर आपके पैर लगकर प्रणाम करके वन को चलूँगा। अस कहीं राम गवन तब कीन्हा भूप शोक बस उरत उरति दीन्हा। नगर व्यापी गई बात सुतीछी छुअत चढ़ी जनु सब तन बीछी। ऐसा कहकर तब श्री रामचंद्र जी वहाँ से चल दिए। राजा ने शोकवश कोई उत्तर नहीं दिया। वह बहुत ही तीखी अप्रिय बात नगर भर में इतनी जल्दी फैल गई मानो डंक मारते ही बिच्छू का विष सारे शरीर में चढ़ गया हो। सुनि भय विकल सकल नर नारी बोली बिटप जिमी देखी दवारी। जो जहाँ सुनई धुनई सिर बो सोई बड़ विषादु नहीं धीरज होई। इस बात को सुनकर सब स्त्री पुरुष ऐसे व्याकुल हो गए जैसे दावानल वन में आग लगी। देखकर बेल और वृक्ष मुरझा जाते हैं और जो जहाँ सुनता है वह वहीं सिर धुनने पीटने लगता है। बड़ा विषाद है, किसी को धीरज नहीं बढ़ता। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म हमार सफल आजू। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म हमार सफल आजू। प्रेम सुलिए सियावत रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। नमः पार्वती पतये हर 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 महादेव।